ये मेरे डबल FG बर्ड हैं, ये काफ़ी बीमार हो गए हैं सारे के सारे, जिनमें ये 2 तो मर गए हैं, बुरी हालत हो गई है, शायद इनको रानीखेत हो गई है, तो अभी इनका बचना नामुमकिन ही है। मेडिसिन तो मैं इनको चला रहा हूँ, अपनी तरफ से पूरी कोशिश करूँगा, लेकिन ये मुझे मुश्किल लग रहा है कि बच पाएंगे, क्योंकि इनकी हालत काफ़ी ख़राब हो चुकी है। मैंने मेडिसिन देने में लेट कर दिया। ये देखो 2 3 तो ये बिल्कुल ही ना के बराबर होश तो इनको है, पर इनको समझ नहीं आ रहा है इनको हो क्या है। ये कुछ धूप सेक रहे हैं, शायद इनको सर्दी लग चुकी है। तो ये देखो ये किलो हो गया है, ये भी अभी ये बुरी हालत है। इसको बार बार उठ के भाग रही है, इसको इधर डाल देते, धूप सेकें अच्छे से, धूप सेकेंगे तो ही बच पाएंगे, तो बाकी वो तो उम्मीद मुझे कोई है नहीं दिख रही। बीच में एक्टिव भी है, लेकिन मैं सबको कैसे अलग अलग करूं, अब भगवान पे है, जितने बचेंगे बचेंगे, जो मरेंगे मरेंगे, क्या कर सकते हैं अभी हम। अपनी तरफ से कोशिश कर सकते हैं।